दोस्तों ये नौकरानी अपने लहंगे उठा साहब को लिखा दिखाती है, जिसमें लिखा होता है कि ये चाय मत पीना। तभी साहब ये देख लेता है कि पत्नी पूछने लगती है कि चाय क्यों नहीं पी रहे हो। तभी लड़का कहता हाँ पी रहा हूँ, और तभी जानबूझकर कप उठाकर चम्मच नीचे गिरा देता है और लड़की को उठाने कहती है। तभी ये लड़की जैसे ही चम्मच उठाने लगती है, इधर लड़का कप को बदल देता है। तभी लड़की चाय का उठा पीने को दे देती है और दोनों खूब चाय पी रहे होते कि लड़की को चक्कर आने लगती और बेहोश हो जाती है। तभी ये लड़का नौकरानी से पूछती कि आखिर लड़की ने क्यों मेरे चाय में दवा मिला दी। तभी नौकरानी ने जो सच्चाई बताई जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, पर उससे पहले माँ के लिए तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब करता है। आज देखते हैं कि दिन रात मेहनत करने वाले प्यारे पापा के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में लव यू पापा जरूर लिखते हैं। अंत में नौकरानी बताती है कि ये मैडम अपने बॉयफ्रेंड के साथ आपको मारकर सारे जायदाद जेवर अपने नाम करवाना चाहती थी। तभी लड़का नौकरानी को शुक्रिया कहने लगता है।